खांसी हुई नहीं कि अदरक हल्दी शुरू। पर क्या यह सच में काम करता है? घर के नुस्खे सूदिंग हो सकते हैं, लेकिन हर खांसी इनसे ठीक नहीं होती। वार्म वाटर, स्टीम, हनी थ्रोट को टेम्पररीली सूद करते हैं। अदरक हल्दी एंटी इन्फ्लामेटरी होते हैं और माइल्ड कफ में राहत दे सकते हैं। अगर खांसी 1 वीक से ज्यादा रहे और सांस लेने में दिक्कत हो तो ये रेमेडीज काफी नहीं है। होम रेमेडीज सही है, लेकिन सिर्फ इनिशियल सपोर्ट के लिए। अगर खांसी 1 वीक से ज्यादा चल रही है तो कारण कोई और हो सकता है, तो इसके लिए एक्सपर्ट को जरूर दिखाइए। ये रील उन सबको शेयर कीजिए जो सिर्फ होम रेमेडीज पे ही अपना काम चलाते हैं।